हाँ जी दोस्तों, ऋषिकेश में ये वही जगह है जहाँ एक यात्री की मौत हुई थी। देखो ये कांच का जो ब्रिज है, यहाँ काफ़ी जगह बनी हुई है, यहाँ कांच लगे हुए नहीं है। और देखो यहाँ कौशन सावधान रेस्ट्रिक्शन एरिया है, क्योंकि यहाँ पहले ही एक यात्री की मौत हो चुकी है। और अभी हमें बजरंग सेतु ऋषिकेश में, देखिए अभी पुल का काम आधा हो रखा है। और देखिए जितना भी हम आपको कैप्चर कर पा रहे हैं एरिया को, तो इसलिए जब भी आप आएँ बजरंग सेतु पर तो सावधान रहें।